क्या आप मुसलसल छींकों की वजह से परेशान हैं? आप किसी मजलिस में बैठे हैं, स्कूल में, कॉलेज में या जॉब पर। अचानक आपको छींकें शुरू हो जाती हैं। इस सिचुएशन में आप बहुत एम्बैरेस महसूस करते हैं। ये आपके साथ एक मर्तबा नहीं, अक्सर होता रहता है। जब छींकें ख़त्म हो जाएँ तो नाक से पानी नहीं बहता, बल्कि छींकें नाक के अंदर किसी सरसराहट या खुजली की वजह से शुरू होती हैं। और अगर ख़ास तौर पर ये बाहर के मौसम में ज़्यादा हों, जब फूल खिल रहे हों और फूलों की खुशबू से आपको छींकें शुरू हो जाएँ, तो इसके लिए एक बेहतरीन होम्योपैथिक दवा है। उसे यूज़ करें, इसका नाम है सबड़ीला। यकीनन ये मेडिसिन आपकी ये सारी तकलीफ़ को रफ़ा कर देगी